पता है, मुंबई में रहती हूँ मैं। 10 लोग आगे पीछे घूमते हैं मेरे। कोई कहता है मैडम गाड़ी रेडी है, कोई कहता है मैडम सेट रेडी है, कोई कहता है मैडम खाना खा लो, कोई कहता है मैडम पानी। बात है अपनी। मैं आपको बता दूँ, ये सफलता बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सफलता के लिए आपको शोर मचाने की ज़रूरत नहीं होती है, वो तो खुद शोर मचाती है। स्वर्गीय लता मंगेशकर जी, जो आज हमारे बीच नहीं हैं, उन्होंने अपने गीतों पर काम किया शांति से। आज उनकी सफलता देश ही नहीं विदेशों में शोर मचा रही है। ठीक ऐसे ही आप भी काम करते रहिए शांति से। एक दिन आपकी सफलता भी दुनिया भर में शोर मचाएगी।